स्वागत है दोस्तों, आप देख रहे हैं प्रोडक्ट रिव्यू यूट्यूब चैनल। यहाँ पे हम आपको देंगे अलग अलग प्रोडक्ट की जानकारी और रिव्यू। प्रोडक्ट की लिस्ट बनाते समय लोगों के रिव्यू और रेटिंग्स को ध्यान में रख के बनाई गई है, जिसके वजह से आपको प्रोडक्ट खरीदने में आसानी होगी। बेस्ट मिनी इंस्टेंट कैमरा विद बजट प्राइस। नंबर 5। फ्यूजीफिल्म इंस्टेक्स मिनी 11 इंस्टेंट कैमरा। ये आपको मिलेगा अराउंड 4999 रुपीज़ में। प्रिंट साइज 54 by 86 mm, image size 46 by 62 mm, take brighter picture with soft look, the high performance flash, more clarity, style, compact and simple selfies, capture a perfect close-up, range 30 to 50 cm. Number 4. Fujifilm Instax Mini 8 Instant Film Camera। ये आपको मिलेगा अराउंड 2799 रुपीज़ में। न्यू स्लिमर एंड लाइटर बॉडी, ऑटोमेटिक एक्सपोजर मेजरमेंट, न्यू हाई की मोड, न्यू इम्प्रूव्ड व्यू फाइंडर फॉर ग्रेट क्लैरिटी एंड विजिबिलिटी। दिस हेल्प कैप्चर द परफेक्ट फोटो एवरी टाइम। नंबर 3। फ्यूजीफिल्म इंस्टेक्स मिनी 90 इंस्टेंट फिल्म कैमरा। ये आपको मिलेगा अराउंड 8999 रुपीज़ में। फिल्म साइज 86 बाय 54 mm, पिक्चर साइज 62 बाय 46 mm, हाई परफॉर्मेंस फ्लैश, वेरियस शूटिंग मोड्स, डबल एक्सपोजर मोड अलाउड टू डिफरेंट इमेज। नंबर 2। फ्यूजीफिल्म इंस्टेक्स मिनी 11 इंस्टेंट कैमरा। ये आपको मिलेगा अराउंड 4999 रुपीज़ में। प्रिंट साइज 54 बाय 86 mm, इमेज साइज 46 बाय 62 mm, द हाई परफॉर्मेंस फ्लैश, टेक ब्राइटर पिक्चर विद अ सॉफ्ट लुक, मोर क्लैरिटी, स्टाइल, कॉम्पैक्ट एंड सिंपल सेल्फीज, कैप्चर अ परफेक्ट क्लोजअप, रेंज 30 to 50 cm. नंबर 1। फ्यूजीफिल्म इंस्टेक्स मिनी 9 आइस ब्लू इंस्टेंट कैमरा। ये आपको मिलेगा अराउंड 3599 रुपीज़ में। प्रोड्यूस इंस्टेंट क्रेडिट कार्ड साइज फोटो, फोकसिंग 0.6 mm, ऑटो पावर ऑफ टाइम 5 मिनट, सप्लाई 2 AA साइज 1.5V, अल्कलाइन बैटरीज कैपेसिटी 100 शॉट्स, built in flash and automatic exposure measurement, new selfie mirror and close-up lens attachment. Thank you for watching.